बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। इस वीडियो में मैं आपके साथ 1 से 2 टोटके शेयर करूंगी। ये टोटके उन लोगों के लिए हैं जिनको खांसी कफ बहुत ज़्यादा तंग करती है, स्पेशली अगर रात को सोते हुए ये हो तो उससे क्या होता है कि बंदे की अपनी तो नींद डिस्टर्ब होती है, साथ घर में फैमिली में दूसरे मेंबर्स जो होते हैं वो भी आपकी खांसी की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके साथ बड़े आसान से टोटके शेयर करूंगी कि जिसके इस्तेमाल से खांसी भी खत्म हो जाएगी, प्लस इसके लिए कोई खास खर्चा भी ना करना पड़ेगा और ना ही हमें कोई कड़वी दवाइयाँ खानी पड़ेंगी। तो सबसे पहले आ जाते हैं खांसी के मीठे इलाज की तरफ। इसमें हम 3 चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। इसमें पहली चीज़ आ गई चीनी, दूसरी चीज़ आ गई सूखा धनिया, तीसरी छोटी इलायची। क्योंकि ना ये हम सबके किचन में मौजूद होती हैं। आपने तीनों चीज़ें जो है ये हम वज़न लेनी है और इनको ग्राइंड करके इनका सॉफ्ट सा पाउडर बना लेना है अपने। तो इस पाउडर को, इस फक्की को आपने क्या करना है, आपने कोशिश करनी है कि दिन में 1 से 2 बार इसका 1-1 चम्मच आपने खा लेना है। और अगर रात को खांसी का मसला है तो रात में भी आप इसके थोड़ा सा चम्मच ले सकते हैं। इससे ये क्या होगा कि आपकी खांसी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। अब आ जाते हैं दूसरे टोटके की तरफ। ये टोटका स्पेशली, ये रेमेडी स्पेशली, ये टिप स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको कफ के साथ साथ फीवर भी हो जाता है, यानी खांसी के साथ बुखार भी है। तो उन लोगों ने क्या करना है कि रात को सोने से पहले उन्होंने सरसों का तेल उंगली पर लगाना है और उसको अपनी नाक में लगा लेना है। इंशाल्लाह इससे खांसी भी खत्म हो जाएगी, प्लस अगर बुखार की हरारत है तो वो भी जाती रहेगी। अब आ जाते हैं तीसरे और लास्ट अपने टोटके की तरफ, अपनी रेमेडी की तरफ, अपनी टिप की तरफ, होम रेमेडी की तरफ। उसमें हमने क्या करना है कि वो लोग जिनके गले में खिचखिच रहती है, हर वक्त खांसते रहते हैं, उनको क्या चाहिए कि सुबह क्या करना है, आपने नहार मुंह एक बॉयल एग खाना है नमक लगा के। कोशिश करें कि अगर आपको देसी अंडे मिल जाते हैं तो वो ज़्यादा बेस्ट है। ये टोटका आपने पुरानी खांसी वाले जिनको पुराना मसला है वो अगर इस टोटके को 10 से 15 दिन करते हैं तो ये उनके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपना करम करेगा। वो कफ, वो खांसी जो आपकी जान नहीं छोड़ती, जिसकी वजह से आप खुद भी काफ़ी डिस्टर्ब है, ये आप क्या जान छोड़ देगी। बस आपने कोशिश करनी है कि जो अंडे वाली रेमेडी है, ये बॉयल एग वाली, ये वो लोग जिनके साथ जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं वो इससे अवॉइड करें, वो इस रेमेडी को फॉलो ना करें। बाकी 2 रेमेडीज़ जो हैं वो उनको फॉलो कर सकते हैं। तो मेरी रेमेडी में से जौन सी रेमेडी आप यूज़ करें और आपको फाका हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने मेरी रेमेडी यूज़ की और आपको कितना इसका फ़ायदा हुआ। और अभी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।